क्या आपने कभी कोई ऐसी जगह देखी है जहाँ जाकर इंसानों को लगे कि वो धरती पर नहीं किसी और ही दुनिया में पहुँच गए हैं? एक ऐसा इलाका जहाँ बिना किसी हवाई जहाज की आसमान में तेज आवाजें गूंजती हैं हवाई जहाज की, और वो भी रोजाना एक तय समय पर। कैलाश पर्वत और मानसरोवर झील का ये क्षेत्र हर रात 2:30 से 3:30 बजे तक कुछ ऐसे अनुभव करता है जिसे शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता। ना कुछ साफ दिखाई देता है, ना ही कोई मौजूद होता है, फिर भी हर रात यहाँ पर कुछ अजीब आवाजें आती हैं। कभी डमरू बजने की, तो कभी ओम की, और कभी तो अदृश्य शक्तियाँ जैसे आपके आसपास घूम रही हूँ। श्रद्धालु कहते हैं कि उस वक्त वहाँ ऊर्जा सीधे हमारी आत्मा तक पहुँचती है और एक क्षण को लगता है कि स्वयं शिव हमारे पास खड़े हैं। ये सब होता है उस शांत समय में जब सारी दुनिया गहरी नींद में सो रही होती है। सुबह के उस अनोखे पल में जिसने अगर जागने वाले को महसूस कर लिया। अगर आप भी कभी इन रहस्यों को करीब से महसूस करना चाहते हैं तो भोलेनाथ के इस चैनल को सब्सक्राइब करें। कसम खाइए कि आप इस अभी चैनल को सब्सक्राइब करोगे और भोलेनाथ की सच्ची भक्ति रहोगे।